नमस्कार शुभदा विद्यालय यूट्यूब चॅनलमध्ये आपलं सर्वांचे मनापासून स्वागत आज आपण इयत्ता दहावीच्या वर्गाचा हिंदी विषयाचा तास घेणार आहोत आणि या तासाला आपण हिंदीची प्रथम घटक चाचणी परीक्षेची प्रश्नपत्रिका उत्तरासहित सोडवणार आहोत ही प्रश्नपत्रिका एकूण वीस गुणांची आहे आणि ही सोडवण्यासाठी आपल्याला एक तासाचा वेळ हा दिला जाणार आहे यासारख्या इतर विषयांच्याही प्रश्नपत्रिका आपल्याला हवे असतील तर मित्रांनो आपल्या चॅनलला सबस्क्राईब करून बेल ऐकॉनवर क्लिक करा म्हणजे यापुढे होणाऱ्या प्रथम सत्र परीक्षेच्या प्रश्नपत्रिकासुद्धा आपल्याला अशाच पद्धतीने सोडवलेल्या पाहायला मिळतील त्यानंतर इतर विषयांच्या प्रश्नपत्रिका पाहण्यासाठी व्हिडिओच्या डिस्क्रिप्शन बॉक्समध्ये दिलेली प्लेलिस्ट पहा घटक चाचणीची त्यात सर्व विषयांच्या प्रश्नपत्रिका सोडवता येतील प्रश्न, प्रश्न, प्रश्न पहिला इयत्ता दहावी हिंदी घटक चाचणी एक परिच्छेद आपल्याला या ठिकाणी दिलेला आहे आणि त्या परिच्छेदवर आधारित विचारलेली कृती आपल्याला पूर्ण करायची आहे बघा ती नवरात्री तथा दशहरा पर्व मे गोवा की अलग अलग परंपरा आहे बघा पॅसेज दिलेला आहे तो आपण वाचायचा आहे गोवा की विशेषता आहे या पाठावर आधारित आणि त्याची कृती बघा चार परंपरा आहे आपल्याला विचारलेली पहिली परंपरा आहे घरं मे गल्ली मोहलो मे मां दुर्गा की घटस्थापना दुसरी परंपरा आहे लडकीओ द्वारा गर्भा का पर्व मनाना तिसरी परंपरा आहे रावण का पुतला कहीं भी नाही जलाया जाता और चौथी आहे सुबह पूजा करते है त्यानंतर क भाग सही विकल्प चुनकर वाक्य फिर से लिखिए एक कोलंबा बीच पर हम हमने डॉल्फिन मछलियां देखी अगला अंग्रेजी शब्द ढूंढकर लिखिए स्पोर्ट्स रिसोर्ट पैराग्लाइडिंग डॉल्फिन विभाग दो कृति पूरी कीजिए गजल में प्राकृतिक घटक फूल मोती तितली सी ये चार है ये कविता दी गई है इसके आधार पर आपको ये कृति पूरी करनी है जिनके उत्तर निम्न हो ऐसे प्रश्न तैयार कीजिए एक भीड़ कवि अक्सर किसी शक्ल को कहा देखना चाहता है और दूसरा है, जो आंसर आना चाहिए उसका सवाल वक्त के धुंध में साथ रहने को किसने कहा पूछता प्रश्न समानार्थी शब्द ले लिखे शक्ल, चेहरा रोशनी उजाला विभाग तीन पूरक पठन के लिए संजाल पूर्ण कीजिए एक समय ऐसा भी था जब परिचित पढ़कर आपको कृतिया करनी है यहां पर वाक्य ढूंढना है आपको एक समय ऐसा भी था मेरे साथ आप भी ढूंढिए देखिए यहां पर यहाँ पर आंसर लिखा है मैंने पहला एक समय था जब उसकी मंडिया के पास बाबू लोगों की सवेरिया या बंदी रहती थी ये पहला वाक्य लिखना है दूसरा ये उसे लोग पूछते ही नहीं थे ये दूसरा तीसरा उसकी खुशामद भी करते थे और चौथा अरे सिरचन भाई अब तो तुम्हारे ही हाथ में कारागिरी यह कारागिरी रह गई है सारे इलाके में ये चार बातें यहाँ पर आपको लिखने देखिए यहाँ पर इसका जवाब है पूछता प्रश्न मंडे या के लिए पर्याय शब्द लिखिए छप्पर छोटी झोपड़ी कुटी पलानी मंडई अगला प्रश्न खेत खलिहान की मजदूरी इस विषय पर अपने विचार लिखिए खेती के समय बहुत सारे गांवों में मजदूरी की दर प्रतिदिन बीस रुपये से चालीस रुपये तक होती थी इस कारण उचित मजदूरी या न्यूनतम मजदूरी की बात ही नहीं हो पाती है खेत मजदूरों में संगठन का अभाव है इसीलिए जो भी कानून व योजनाएं बनती है वे कागजों पर ही रह जाती है इस तरह से अपने विचार लिखने हैं अगला प्रश्न व्याकरण विभाग के आधार पर प्रश्न चौथा सूचना के अनुसार कृत्या कीजिए पाचों को एक राम और कृष्ण एक ही मकान में रहते हैं इसके और जो शब्द दिया गया है इस और शब्द का भेद पहचानना है आपको वो है संबंध सूचक अवयव अगला निम्नलिखित शब्द का वाक्य में प्रयोग कीजिए अचानक जैसे ही उसने रस्सी उठाई वह अचानक सुनहरे रंग का तोता बन गया इस तरह से वाक्य में प्रयोग करना है निम्नलिखित शब्द वाक्य शुद्ध करके लिखिए जिंदगी हमारी अब नहीं बचेगी जिंदगी हमारी अब नहीं बचेगी नीचे दिया है उस तरह से वे लिखना है यानी कि जो अशुद्ध शब्द है वो शुद्ध करके लिखना है दो शब्द कोई भी अशुद्ध होंगे अगला प्रश्न काल परिवर्तन कीजिए गुरुदेव अपने समय पर स्नान करते हैं पूर्ण भूतकाल कीजिए गुरुदेव अपने समय पर स्नान करते थे लास्ट में थे का लिखना है तभी पूर्ण भूतकाल होगा वाक्य विदा का क्षण आ गया सामान्य भविष्यकाल कीजिए विदा का क्षण आएगा अगला प्रश्न निम्नलिखित लिखित का अर्थ लिखकर वाक्यो में प्रयोग कीजिए नामो निशान अर्थ है नामो निशान न रहना जवाब है अस्तित्व मिटा देना उसका वाक्य में प्रयोग राम रावण के युद्ध में रावण ने रामन का नामो निशान मिटा दिया अशा प्रकारे विद्यार्थी मित्रांनो आज आपण इयत्ता दहावीची हिंदी विषयाची प्रथम घटक चाचणी परीक्षेची प्रश्नपत्रिका उत्तरासहित आपण सोडवलेली आपल्याला ही प्रश्नपत्रिका नक्कीच उपयोगी ठरणारी यासारख्या इतर विषयांच्या प्रश्नपत्रिका पाहण्यासाठी आपल्या चॅनलला सबस्क्राईब करून बेल ऐकॉनवर क्लिक करा थँक्यू